भाई लोग साउंड टेस्ट करने वाले हम लोग S1000RR, इसमें लगा है एक्रापोविक फुल सिस्टम है, फुल सिस्टम, ठीक है। और इसमें लगा हुआ है SP48 जो कि फुल सिस्टम नहीं है, ठीक है, ये नॉर्मल है। तो देखते हैं इसका 800 और 1000 सीसी में क्या साउंड का डिफरेंस आता है, ठीक है। करें स्टार्ट, रेडी।